मैं बड़ा होके इंजीनियर बनूंगा। और मैं बड़ा होके पुलिस बनूंगा। अच्छा ठीक है चलो हम लोग जादुई आईने के पास जाते और देखते कौन क्या बनेगा। जादुई दर्पण, मैं बड़ा होके क्या बनूंगा? अरे वाह, मैं तो बड़ा होके पुलिस बनूंगा। जादुई दर्पण, मैं बड़ा होके क्या बनूंगी? अरे वाह, मैं तो बड़ा होके डॉक्टर बनूंगी। जादुई दर्पण, अब तुम मुझे बताओ मैं बड़ा होके क्या बनूंगा? मैं तुम्हें तभी बताऊंगा जब सब लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा। दोस्तों तुम लोग जल्दी से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अरे ये क्या, मैं बड़ा होके भिक्षुक बनूंगा क्या?